जनाब ये मकान तुसा ना क्या नाया सुना दे ये मकान ही क्या होया? मेरा नाम मोहम्मद लिखा जी मकान बस बासा त्रै चार दिन बासा नहीं ना बड़ी जबरदस्त बासा बासा मकान ये पानी शानी गा मकान सही आए ने तो कोई सामान कोई नुकसान? साढ़े कोई सामान त्रा कुछ रही है बिचे बस। हाँ बहुत नुकसान होया सुना। यही है मकान जनाब ये मकान है इनका, तो ये तूफानी बारिशों की वजह से ये मकान का बहुत नुकसान हो गया। कुछ सामान बोलते निकाला है, कुछ बीच में धंस गया है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा।